दोस्तों, आज मैं बात करने जा रहा हूँ कि बच्चों को अगर डॉग जैसा खांसी हो जाए तो क्या करें, और वैसी खांसी जो दिन भर तो ठीक रहे लेकिन रात को खांसते खांसते नींद टूट जाए और उठकर बैठ जाए। तो आज मैं बिल्कुल ऐसे ही आसान घरेलू नुस्खा लेके आया हूँ जो ये बोले कि किसी भी तरह का अगर खांसी हो तो इससे आपको पीते ही आपको राहत मिलेगा। ये बनाने का नुस्खा बिल्कुल सरल है, कोई भी बना सकता है। इसमें कोई ज़्यादा को लास्ट तक ज़रूर देखें। कर रहे हैं, दवा से कोई इफ़ेक्ट नहीं हो रहा है, मतलब कोई अंतर महसूस नहीं हो रहा है, तो आप इस नुस्खा को करेंगे तो आपको तुरंत ही लाभ हो। काली मिर्च के दाने, तो ये काली मिर्च के दाने हम एक ठेपी ले लेंगे, छोटा सा, या आप एक चम्मच ले लें। जीरा को है, ये बनिए की दुकान में बिल्कुल आसानी से आपको मिल जाएगा। और तीसरा जो तो आप इसमें से छोटे छोटे 2 लकड़ी आपको ले लेना है। लकड़ी के बारे में बाद में बता दूंगा आपको, वीडियो पे बने रहें। और ये बिल्कुल आसानी से आपको मिलने वाला है। इसको क्या करना है, आप जब भी इसको बनाएं तो सबसे पहले इन सब जो भी सामान आपने लिया है उन सबको पेपर पे 10 मिनट धूप में, क्योंकि इसमें थोड़ा सा विटामिन डी का मात्रा आ जाए। देखिए मैंने ये बना के रखा है क्योंकि वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं खींचना है, शॉर्टकट में ही वीडियो बताना देना है। ये जो मैंने काढ़ा बनाया है ये गुड़ से बनाया है, गुड़ जो मिठाई बोलते हैं, गन्ने का मिठाई हम लोग बोलते हैं। तो गुड़ का आप पाक बना लें, जैसे चाशनी बनाते हो वैसे बना लें, और उसमें 1 नींबू काटकर आधा निचोड़ दे, तब उसको पाक बना लें। पाक बनाने के बाद इस बिल्कुल ऐसे बना लें। और ये गुड़ जो होता है ना, वो वाइट रंग का नहीं होना चाहिए, इस बात का सदा ध्यान रखें। गुड़ जब भी हो तो काला हो और गोल गोल ढेले वाले हो। अभी बना के रखा है और ये बिल्कुल ठंड हो जाए तब आपको इसको यूज में लेना है। ये इस तरह का ही आपको पाक बनाना है, ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए और ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए, मीडियम के तौर पे आपको बना लेना है। और इसमें थोड़ा सा सरसों तेल 1 ठेपी आपको मिला देना है। अब ये जो मैं नुस्खा जो ये देखिए, ये जो लकड़ी है और इसमें ये जीरा है, इसमें काली मिर्च के दाने हैं। अब इसको अच्छी तरह से हमको की मदद से इसको बारीक आप पीस लेंगे। आपको जैसे सुविधा है वैसे पीस लें, या तो मिक्सी में पीस लें, लेकिन मिक्सी में कुछ असर इसका कम हो जाता है, मैंने देखा है, लेकिन इसमें ज़्यादा असर होता है। तो इसको आपको बारीक ऐसे पीस लेना है। ये जब धूप में जब आप 10 मिनट रखेंगे तो ये कड़ापन आ जाएगा इसमें। अगर मान ले बहुत दिन का रखा हुआ है दुकान में, जैसे आज मैंने 10 किलो अगर दुकान में रहा है, अगर आज मैं 10 किलो लाया तो आज बिक नहीं जाता है, तो उससे क्या होता है ना, थोड़े से नमी आ जाती है सब में। तो नमी को बरकरार करने के लिए, नमी को ठीक रखने के लिए इसको हम लोग धूप में 10 मिनट रख देंगे। बिल्कुल घर का नुस्खा है, कोई भी बना सकता है, कोई खर्च नहीं है, दवा से भी कम ये लागत में बन जाएगा आपको। ये खांसी जिसमें बहुत कष्टदायक हो, जिसमें कफ न गिरता हो, ये ड्राई खांसी, सूखी खांसी या कफ वाली खांसी, ये सब खांसी में आपको बिल्कुल राहत मिलेगा, तुरंत ही राहत मिलेगा पीते के साथ। ये तैयार हो गया। अब हम इसको यूज कैसे करना है, इन दोनों बच्चों पे मैं यूज करके दिखा रहा हूँ आपको, ध्यान से देखेंगे। देखिए अभी स्कूल जाने के लिए बिल्कुल ये तैयार है, और मतलब ऐसी इनको खांसी उठ जा रही है कि कल मैडम इनको घर तक भेजा दी थी, तो आज मैं बना के इनको खुद सामने आपको पिला कर दिखा दूँगा। ये मेरी बच्ची है, ये मेरे छोटे भाई का बेटा है। छोटे भाई का? तो लाला को नहीं बैठा हो? लाला का? एक पहले तुमको न ताती तेल लगा रही थी। हाँ, फिर तुमको। तो इसमें धीरे धीरे करके आपको शीशी में इसको पिया जाता है, इतना ना पिया जाता है। पापा उनने फिर खड़ा हो गया।
और इसको 10 मिनट अच्छी तरह से आपको छोड़ दे। इसको आपको गरम या कुछ ऐसा कुछ नहीं करना है, बस पाउडर बना के इसको डाल देना है। तो अच्छी तरह से आपको चला लेना है ताकि ये 10 से 15 मिनट आप छोड़ दे इसको, ताकि ये पूरी अच्छी तरह से इसमें घुल जाए। अभी घोरेंगे तब ना पियाएंगे। टेस्टी टेस्टी लगता है ना? हाँ पापा। अभी याद करो कि अब खाना खाना है तो हम भी दवाई बनाएंगे। तुम भी दवाई बनाएगा? हाँ मेरा शाम अच्छा, तुमको भी? थोड़ा सा तो हम दवाई बनाएंगे ना। देखिए वही वाला दवाई गुड़ जैसा लगता है। गुड़ जैसा लगता है ना? हाँ, बच्चों लोग भी बोल रहे हैं कि बहुत अच्छा लगता है। और खुल गया। अच्छा छोड़ दो, थोड़ा देरी लगा देंगे। स्कूल जाने के लिए तैयार है ये लोग। आप ये देख रहे हैं, ये देखिए, इधर आ जाओ छोटी, यहाँ इधर आ जाओ अनमोल। ये छोटी है, ये अनमोल है। अब ये दोनों, हाँ तो ये देखिए, ये जो दवा जो बन के तैयार हो गया, आप देखने अच्छी तरह से ये मिल जाना चाहिए। बिल्कुल पाउडर की तरह आपको इसको बना लेना है। और एक छोटे से ठेपी में, ये इतना बड़ा छोटा सा ठेपी, जो दवाई की ठेपी आती है, इसको आप एक ठेपी पहले तुमको लगा रही थी दादी। पहले हमको मम्मी पिलाई है। हाँ वही गुड़ वाला डाल दीजिए, पूरा गुड़ मिल जाएगा। गुड़ वाला बनाए थे ना? गुड़ बन गया। सॉस जैसन बन गया ना। लो अनमोल, पहले इसको लो छोटी, लगा रही थी दादी, पहले तुमको लगा रही। अच्छा है ना? टेस्टी टेस्टी है ना? आओ अनमोल तुम भी। हम पी लिए, जाओ। धरो। टेस्टी टेस्टी है। चॉकलेट जैसा है। अपने से पियो धीरे धीरे। हाँ पियो, लो पूरा पी जाओ। पियो, पी जाओ जल्दी से, तब ना खांसी ठीक हो जाएगा। ओहो चॉकलेट जैसा लगा। तो आपने देख लिया कि ये बच्चे बहुत अच्छे तरह से पी लेते हैं। अब जाओ और थोड़ा सा पी लो, खांसी जल्दी ठीक हो जाएगा ना इससे। इसको पिलाने के बाद आपको कुछ नहीं खिलाना पिलाना है, पानी तक मिलाना है। 2 घंटा 1 घंटा कम से कम गैपिंग ना, कि ताकि ये अपना असर दिखा दे। इसको 2 सी हो तो 2 टाइम 3 टाइम पिला दे। लेकिन जब भी इसको पिलाएं आप, दोपहर में, सुबह में, दोपहर में और शाम में, रात में सोने से पहले, सब कुछ खाने पीने के बाद आप इसको 1 ठेपी पिला दें। बहुत ज़्यादा मतलब छोटा बच्चा है तो 1 ठेपी, और बड़ा बच्चा है जो जैसे 15 साल से ऊपर का जो है, युवा है, तो उसको 2 ठेपी पिलाना है। अगर मान लें आप ऐसी कोई बीमारी से ग्रसित है जो ठीक नहीं हो रहा, जैसे मान लें कि दमा हो गया, टीबी हो गया, टीबी को तो मैं 3 महीना में बिल्कुल ख़त्म कर दूंगा। बिल्कुल कोई पैसा नहीं, कोई दवाई नहीं खाना पड़ेगा। हाँ मैं तरीका बता दूंगा, वो पर्सनल है, उस पर कमेंट आएगा तभी मैं बना। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें।